अहमद पुत्र। जी अम्मी जी। अहमद जी। भाई मुझे तो लगता है ये लड़का पड़ोसियों की दीवार फैलाएंगे। ये किधर चला गया? अहमद जी। अहमद जी, क्या हुआ है? मैंने इतनी आवाजें दी, आपको कोई आवाज नहीं आई? नहीं, कोई आवाज ही नहीं आई। अच्छा, काम क्या था? नहीं नहीं, कोई काम नहीं था, ऐसे ही देख रही थी, मुझे लगा तुम कमरे में नहीं हो।